प्यारे बच्चों देखो कार। कार को हिंदी में कार कहते हैं। ये 4 पहियों वाला वाहन है। प्यारे बच्चों देखो बस। बस को हिंदी में बस कहते हैं। ये बहुत लोगों को ले जाने वाला वाहन है। प्यारे बच्चों देखो ट्रक। ट्रक को हिंदी में ट्रक कहते हैं। ये सामान ढोने वाला बड़ा वाहन है। प्यारे बच्चों देखो बाइसिकल। बाइसिकल को हिंदी में साइकिल कहते हैं। ये पैडल से चलने वाला वाहन है। प्यारे बच्चों देखो मोटरसाइकिल। मोटरसाइकिल को हिंदी में मोटरसाइकिल कहते हैं। ये 2 पहियों वाला तेज वाहन है। प्यारे बच्चों देखो स्कूटर। स्कूटर को हिंदी में स्कूटर कहते हैं। ये आसान चलने वाला वाहन है। प्यारे बच्चों देखो ऑटो रिक्शा। ऑटो रिक्शा को हिंदी में ऑटो रिक्शा कहते हैं। ये 3 पहियों वाला वाहन है। प्यारे बच्चों देखो ट्रेन। ट्रेन को हिंदी में ट्रेन कहते हैं। यह पटरियों पर चलने वाला वाहन है। प्यारे बच्चों देखो एरोप्लेन। एरोप्लेन को हिंदी में हवाई जहाज कहते हैं। ये आसमान में उड़ने वाला वाहन है। प्यारे बच्चों देखो हेलीकॉप्टर। हेलीकॉप्टर को हिंदी में हेलीकॉप्टर कहते हैं। ये हवा में उड़ने वाला छोटा वाहन है। प्यारे बच्चों देखो शिप। शिप को हिंदी में जहाज कहते हैं। यह पानी में चलने वाला बड़ा वाहन है। प्यारे बच्चों देखो बोट। बोट को हिंदी में नाव कहते हैं। यह पानी में चलने वाला छोटा वाहन है। प्यारे बच्चों देखो ट्रैक्टर। ट्रैक्टर को हिंदी में ट्रैक्टर कहते हैं। ये खेती के काम में आता है। प्यारे बच्चों देखो एम्बुलेंस। एम्बुलेंस को हिंदी में एम्बुलेंस कहते हैं। ये मरीजों को अस्पताल ले जाने के लिए होता है। प्यारे बच्चों देखो फायर ट्रक। फायर ट्रक को हिंदी में दमकल गाड़ी कहते हैं। यह आग बुझाने के लिए उपयोग होता है। प्यारे बच्चों देखो पुलिस कार। पुलिस कार को हिंदी में पुलिस गाड़ी कहते हैं। ये सुरक्षा के लिए उपयोग होती है। प्यारे बच्चों देखो मेट्रो ट्रेन। मेट्रो ट्रेन को हिंदी में मेट्रो ट्रेन कहते हैं। ये शहर में तेज चलने वाला वाहन है। प्यारे बच्चों देखो रिक्शा। रिक्शा को हिंदी में रिक्शा कहते हैं। यह इंसान द्वारा चलाया जाने वाला वाहन है। प्यारे बच्चों देखो वैन। वैन को हिंदी में वैन कहते हैं। यह सामान और लोगों दोनों के लिए उपयोग होता है। प्यारे बच्चों देखो जीप। जीप को हिंदी में जीप कहते हैं। यह मजबूत और ऊबड़ खाबड़ रास्तों पर चलने वाला वाहन है। प्यारे बच्चों वीडियो यहीं खत्म होती है। पसंद आए तो मुस्कुराना मत भूलना। धन्यवाद।